अस्सलाम वालेकुम। आजकल कराची में बहुत शदीद गर्मी पड़ रही है, तो मैंने एक चीज़ आप लोगों को शेयर करनी थी आप लोगों के साथ। ये देखें, ये 1 लीटर की बोतल है, ठीक है। इस पर स्प्रे लगा लिया है मैंने, और ये अर्क़े गुलाब है। मैं इसमें थोड़ा सा अर्क़े गुलाब, यानी ये पूरा एक ढक्कन नहीं, इससे बहुत थोड़ा सा अर्क़े गुलाब इस बोतल में डालती हूँ, और इसमें मीठा पानी डाल के अपने बर्ड्स को खूब अच्छे तरीके से इससे नहला देती हूँ। ये मेरा अभी तकरीबन की गर्मियों का रोज़ का मामूल है, ठीक है। तो अब इससे फ़वाइद क्या क्या हासिल होते हैं, जो मुझे हासिल होते हैं। सबसे पहली बात है, आपके बर्ड्स रूम में कभी भी नागवार बदबू नहीं फैलेगी, ठीक है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कोई बाहर से आए और कहे कि यार बर्ड्स रूम में स्मेल आ रही है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि बर्ड्स रूम माशाल्लाह जब ये नहीं होगा तो वाकई सही बात है कि अर्क़े गुलाब की खुशबू की वजह से आपका बर्ड रूम महक रहा होगा खुशबू से, ठीक है। चलें, ये तो साइड में रखें इन बातों को। असल बात क्या है कि आजकल बहुत सारे चैनल्स पे पता चल रहा है, ग्रुप्स में पता चल रहा है कि जी बर्ड्स को आई इन्फेक्शन हो रहा है, बर्ड्स को आई इन्फेक्शन हो रहा है। पहले आई इन्फेक्शन शुरू होता है, फिर उसके कान के पास, और उसके बाद मुख्तलिफ बॉडी में, पंजे में, जगह जगह दाने पाए जाते हैं, ठीक है। तो उससे बचने के लिए अगर बर्ड को आई इन्फेक्शन हो जाए, तो अगर मेरे पास बर्ड को आई इन्फेक्शन हो जाए, या जो हम लोग रिकमेंड करते हैं वो ये है कि एक छोटी सी बोतल है, ये मैं बर्ड्स रूम से निकाल के लेकर आई हूँ। ये बर्ड्स रूम में हर वक्त रहती है। इसमें ये अर्क़े गुलाब है प्योर, पानी मिला हुआ नहीं है, अर्क़े गुलाब है प्योर। ये बर्ड्स को मैं पहले बर्ड्स को पकड़ती हूँ। अगर ऐसा कभी भी हो, या आपके साथ ऐसा कभी भी हो, तो आप उस बर्ड को पकड़ें, अर्क़े गुलाब से बर्ड की आंखों पे खूब अच्छे से गीला करें, फिर एक टिश्यू पेपर लें और टिश्यू पेपर से बर्ड्स की आंखों को पोंछ दें। पोंछने के बाद ये देखें, ये मैं ये वाली क्रीम लगाती हूँ। ये है बेटनोवेट आई ऑइंटमेंट है, ठीक है। आई ऑइंटमेंट है, ठीक है। मैं इसको करीब करें, बेटनासोल आई ऑइंटमेंट है, ठीक है। मैं हमेशा बेटनोवेट ही बोल देती हूँ। बेटनासोल आई ऑइंटमेंट है। अल्लाह, कैसे नज़र आएगा ये है बेटनासोल आई ऑइंटमेंट। अब वाज़े हुआ, ठीक है। बेटनासोल आई ऑइंटमेंट ये मैं लगाती हूँ अपने बर्ड्स को, बिल्कुल ज़रा सा लगा देती हूँ और उसके बाद छोड़ देती हूँ। ये काम एक दफ़ा सुबह किया, एक दफ़ा रात किया, फिर अगले दिन सुबह और शाम, फिर अगले दिन सुबह और शाम, 2-3 दफ़ा में बर्ड ठीक हो जाता है। लेकिन ऐसा करने की एक आधा दफ़ा कभी मैंने किया है, ये 4th ब्रीडिंग सीज़न कंप्लीट हो गया, वरना तो इसकी ज़रूरत नहीं पेश आती है। क्यों? क्योंकि अगर आप अर्क़े गुलाब से, अगर इन सारी परेशानियों से बचना चाहते हैं कि हमें ये सब कुछ करना ही ना पड़े ना, तो अपने बर्ड्स को रोज़ाना अर्क़े गुलाब से स्प्रे कीजिए। जब हम लोग अर्क़े गुलाब से स्प्रे करते हैं तो बर्ड को कोशिश करते हैं कि फुल्ली नहला दें, उसकी आंखों पे भी जाए ये चीज़। इससे फ़ायदा ये होता है कि बर्ड्स को कभी भी आई इन्फेक्शन आएगा ही नहीं। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि हमारे बर्ड्स को हल्का फुल्का आई इन्फेक्शन शुरू हो जाता है, जो कि पता ही नहीं चलता है। पता जब चलता है कि जब हम इतना बड़ा वो दाना बन जाए जो हमारी आंखों से हमें नज़र आ रहा हो। तो फिर अगर हम ये स्प्रे करते रहेंगे तो फिर वो उसके दाना जो है वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और इसके अलावा एक और फ़ायदा ये है कि आई इन्फेक्शन एक से दूसरे बर्ड को फैलता है। जब हम अर्क़े गुलाब का रोज़ाना स्प्रे करेंगे, खूब अच्छे से बर्ड्स को स्प्रे करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला फिर ये दाना जो है, अगर किसी को हो गया तो वो भी ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। रोज़ाना का स्प्रे करते रहें, ठीक हो जाएगा, और किसी दूसरे बर्ड को भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैंने एक छोटी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की, क्योंकि मैं अक्सर बताती हूँ कि भाई अगर आपके बर्ड्स को हो गया है तो अर्क़े गुलाब से आँख धोएं। आँख धोने के बाद जो है वो बेटनासोल आई ऑइंटमेंट आता है, ये ऑइंटमेंट ज़रा सा अपने बर्ड की आँखों पे लगाएं। लेकिन अगर अब आँखों में किस किस्म का दाना बना है, असल तो वो देखने के बाद बात की जा सकती है ना। तो सबसे बेहतर है कि आप रोज़ाना की बुनियाद पे इससे स्प्रे करते रहें। इंशाअल्लाह ताला आप हर परेशानी से आँखों की बचे रहेंगे, ठीक है। तो फिर इसीलिए मैंने ये एक वीडियो दोबारा से बनाई है, क्योंकि अर्क़े गुलाब के हवाले से मैं वीडियो पहले बना चुकी हूँ। तो मैंने कहा आई ऑइंटमेंट के हवाले से और आँखों के इन्फेक्शन के हवाले से मैं दोबारा से एक वीडियो बना देती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ इससे मुस्तफ़ीद हों, और प्लीज़ मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा कमेंट में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी और मालूमाती वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।